जापान में सुनामी की चेतावनी जारी कर दी गई है। दरअसल जापान के इजू द्वीप में अब तक 15 से ज्यादा भूकंप आ चुके हैं। हाल ही में इस इलाके में 6.6 तीव्रता का भूकंप आया था, जिसके बाद वहां रहने वाले लोगों को सुनामी से सावधान रहने की चेतावनी जारी कर दी गई थी। जापानी मौसम विज्ञान एजेंसी के मुताबिक इस सुनामी में लगभग 1 मीटर ऊंची लहरें उठने की आशंका है। साथ ही समुद्र तट के आसपास रहने वाले लोगों को ऊंचे स्थानों पर जाने की सलाह दे दी गई है। ऐसी ही खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।